डिस बीफ की बात हो और हम एमिवे और कृष्णा की बात ना करें तो अभी तो दोनों का एकदम हीट अप बीफ चल रहा है। वैसे मेरे में और एमिवे में एक सिमिलैरिटी है, हम दोनों का करियर ही कंट्रोवर्सी से चल रहा है, पर मेरे में और एमिवे में एक बहुत बड़ा डिफरेंस भी है, ऑडियंस क्वालिटी का। तो अभी फिलहाल तो सबको पता ही है कि एमिवे के ऊपर कृष्णा भारी चल रहा है, और कृष्णा की ये तारीफ मैं सिर्फ इसलिए नहीं कर रहा कि कृष्णा मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहा है, बट इसलिए कर रहा हूं कि कृष्णा के एक ट्रैक की वोकैबुलरी में से एमिवे के पूरे करियर के लिरिक्स निकल सकते हैं। एमिवे का अगला ट्रैक लीक करूं, शॉट, पंटर, आरे ले, जारे ले, हेटर लोग, मुंह में ले, इधर ले, उधर ले। अगर एमिवे के अगले ट्रैक में इसमें से एक भी शब्द ना निकला ना तो मेरा नाम बदल देना। खैर इन दोनों में जो हो रहा है होने दो, ये हिप हॉप के बहुत छोटे आर्टिस्ट हैं।